दूसरी है आप। हेलो स्टूडेंट्स, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द पोएम, द लव सॉन्ग ऑफ जे अल्फ्रेड हिचकॉक। आई टोल्ड यू इन द प्रीवियस लेक्चर दैट जे अल्फ्रेड हिचकॉक इज अ होलो मैन। ही इज अ मैन ऑफ indecisions, he is a man of indecisions, he is not able to make proposal to the lady he loves, he goes on postponing it, finding excuses one after the another. So the poem is not a love song as its the title indicates. Let's move on to the next part, that is we were there at the line number 74-75. He thinks of making a plan to the lady, making a plan how to propose before the lady. So he says that would it be proper on his part that he should talk about his loneliness? I have gone at dusk through the narrow streets and was the smoke that rises from the pipes of lonely man in shirt sleeves leaning out of windows. We had been talking about all these lines. He wishes to tell his lady that he has seen lonely man leaning out of the windows of their houses and smoking their pipes in the evenings. So this would emphasize his own loneliness and need for company. है ना, प्रूफ्रॉक को ऐसा लगता है कि वो अपनी बात ऐसे शुरू करेगा कि वो इन जनरल बैचलर्स जो हैं उनकी बात करेगा कि कैसे डस्क टाइम पे, इवनिंग टाइम पे वो अपने घरों की खिड़कियों से झांक के देखते हैं और वो सिगरेट पी रहे होते हैं, सिगरेट का धुआं उनकी हाथ में जो सिगरेट है उसमें से निकल रहा होता है ना। तो ही विल बी टॉकिंग अबाउट द लॉनलीनेस ऑफ द यंग मैन इन जनरल। तो इन दैट वे इट वुड मेक एन एनवायरमेंट टू इंट्रोड्यूस हिज ओन लॉनलीनेस। Then he is again afraid. He says, "I should have been a pair of ragged claws scuttling across the floor of silence." Then he does not like to take a decision. He wants to delay and to postpone his declaration. उसको ये वाली बात भी नहीं सेट बैठती। वो प्लान करता है कि भी नहीं नहीं बाद में करेगा, अभी नहीं करेगा, है ना। He wants to delay. He wants to postpone his declaration. He wishes to be some sea fish, say a crab, who runs quickly across the sea bed with its rough claws. Ragged claws means rough claws. I should have been a pair of ragged claws. वो imagine करता है कि वो एक crab fish है। तो crab fish जैसे फटाफट sea bed को cross कर जाती है अपने उन rough से पंजों से, fearing some danger. So in the same way Prufrock also escapes reality, scuttling across the floors of silence, just as that fish quickly runs over the sea bed, because she fears that there might not be any danger. So in the same way, Prufrock is also afraid of any problem. Or he doesn't have the courage left in him to make proposal to that lady he loves. And the afternoons, the evening sleeps so peacefully, and then he feels smoothed by long fingers, asleep, tired, or it malingers. Malingers, what?
जस्ट एज क्या होता है कि भी अगर आप काम करने की इच्छा नहीं होती आपकी और आपको फोर्सिबली कोई बोलता है तो आप कहते हो कि जैसे ना बीमार है, बुखार हो रहा है, सिर दर्द हो रही है ना, तो अब उसको क्या लगता है, द आफ्टरनून एंड द आफ्टरनून द इवनिंग स्लीप सो पीसफुली स्मूथ बाय लॉन्ग फिंगर्स आर स्लीप टायर्ड और इट मेलिंगर्स स्ट्रेस्ड ऑन द फ्लोर हियर बिसाइड यू एंड surrounded by the peace and quiet of the evening, you folk does not feel the necessity of making the decision. Evening is compared to a child or cat lulled to sleep. Asleep, smoothed by long fingers, asleep, tired or malingers. लॉन्ग फिंगर्स किसकी कह रहा है, वो पर्सोनिफाई कर रहा है किसको, इवनिंग को, आफ्टरनून कह लो, इवनिंग को कह लो, है ना, उसको पर्सोनिफाई कर रहा है और इवनिंग को ही बोल रहा है, उसको पर्सोनिफाई कर रहा है कि वो अपनी बड़ी बड़ी उंगलियों से जैसे क्या है, इट विल मेक हिम स्लीप टायर्ड और इट मेलिंगर्स मतलब जस्ट एज वन प्रिटेंड्स टू बी सिक टू अवॉइड परफॉर्मेंस ऑफ ड्यूटी एंड एक्शन. तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि प्यू फ्रॉक ऐसा प्रिटेंड कर रहा है जैसे वो बीमार है ना, क्योंकि वो काम नहीं करना चाह रहा. काम क्या है यहाँ पर, काम तो सिंपली इतना ही है कि ही इज टू मेक प्रपोजल, ही इज टू प्रपोज टू द लेडी ही लव. So he wants to be surrounded by the peace and quiet of the evening. He doesn't feel the necessity of making the decision. So evening is compared to a, he is personifying evening. Evening को वो compare कर रहा है एक child के साथ या cat के साथ कि वो सो रहा है आराम से. फिर उसको लगता है कि शायद After tea and cakes and ices, have the strength to force the moment to its crisis. अपन कहते हैं चलो खाना खाते हैं फिर उसके बाद करेंगे काम या चाय पी लें, है ना, उसको भी ऐसा ही लग रहा है कि शायद ऐसा हो जाए कि चाय पी के केक खाने के बाद या आइस खाने के बाद उसमें इतनी स्ट्रेंथ आ जाए कि वो उस क्राइसिस को फेस कर पाए. क्राइसिस क्या है, क्राइसिस कुछ नहीं है, मुसीबत है ना, वो डिफिकल्ट टाइम कौन सा है, क्राइसिस का मतलब वो डिफिकल्ट टाइम, वो डेंजरस टाइम जो उसको फेस करना है. और क्राइसिस यहाँ किस बात का है कि भी ही इज टू प्रपोज टू द लेडी ही लव्स, सो ही फील्स दैट आफ्टर टेकिंग टी और केक्स और आइसक्रीम ही विल हैव द करेज टू फेस दैट मोमेंट, उस क्षण को फेस करने की उसमें ताकत आ जाएगी. कौन से क्षण को फेस करने की, कि टू प्रपोज द लेडी. सो प्यू फ्रॉग थिंक्स दैट परहैप्स आफ्टर टेकिंग टी एंड स्नैक्स, आफ्टर टेकिंग टी एंड स्नैक्स ही विल गेट इनफ स्ट्रेंथ एंड करेज टू टेक अ डिसीजन इन दिस मैटर. But though I have wept and fasted, wept and prayed, though I have seen my head down, grown slightly bald, brought in upon a platter. But though I have wept and fasted, wept and prayed, though I have seen my head grown slightly bald, brought in upon a platter, I am no prophet. And here is no great matter. So Prue Frog refers to the story of John the Baptist, who condemned Herod for his adultery. Adultery क्या होता है कि married lady या gents के किसी दूसरे जने से physical relations हो, that is called
crime, that is called a sin, that is called adultery. तो यहाँ पर जॉन द बैप्टिस्ट की बात हो रही है जिसने हिरोड को कंडम किया उसकी एडल्ट्री के लिए. हिरोड वाज मच एनरेज्ड एंड ही गॉट जॉन किल्ड. उसने जॉन को मरवा दिया. फिर हिज हेड वाज ब्रॉट टू हिरोड इन ए प्लेट बाय अ डांसर. तो जॉन को मरवा दिया उसने और जॉन का जो सिर है वो प्लेट में एक डांसिंग लड़की लेके आई. Prufrock imagines that his own head, which has slightly grown bald, has been cut and brought in a platter. तो यहाँ पर स्टोरी तो पुरानी है, कितना सीरियस मोमेंट है, किसी ट्रेजेडी में इंसिडेंट आती है तो वहां की बात हो रही है ना, कि भी वो एडल्ट्री के क्राइम में उसने उसका जो है मरवा दिया. फिर ने मतलब जो है जॉन द बैप्टिस्ट की स्टोरी है जिसने हिरोड को कंडम किया उसकी एडल्ट्री के लिए. तो हिरोड को बहुत गुस्सा आया और उसने जॉन को किल कर दी, करवा दिया, उसको मरवा दिया. और जॉन का जो सिर है वो हिरोड के पास लाया गया एक डांसिंग लड़की के लिए. क्या ही जैसे तुम पुरानी कथाओं में पढ़ते हो, पुरानी कहानियों में पढ़ते हो. तो अब यहाँ पर वो तो कितना सीरियस सा इशू है और यहाँ पर प्रूफोक ऐसा इमेजिन कर रहा है कि जैसे उसका सिर भी ऐसे काट के कटा हुआ सिर जो कि थोड़ा सा बाल्ड हो गया है, बाल्ड मतलब थोड़ा सा गंजा हो गया, वो तो वो वाला सिर उसका उसी तरह से एक प्लेट में लेके आया जा रहा है ना. बस बात यही है ना. यहाँ पर तो बात कुछ है ही नहीं, कहीं कोई रिलेट ही नहीं कर रही. बस प्रूफोक जो है उसको यही बहुत बड़ा इशू लग रहा है कि भी वो उस लेडी को कैसे प्रपोज करे मैरिज के लिए, है ना. वो चीज़ उसको इतनी मुश्किल लग रही है और उसको वो इतने सीरियस इशू के साथ कंपेयर कर रहा है कि जैसे वहां पे जॉन द बैप्टिस्ट का जो है सिर जो है काटवा के प्लेट में हिरोड के सामने वो डांसिंग गर्ल लेके आई थी, तो उसको लगता है कि उसी तरह से उसका भी सिर कटवा के और प्लेट में लेके आया जा रहा है ना, सिंपली फॉर दिस थिंग. तो ही इज जस्ट फाइंडिंग एक्सक्यूजेस और शोज इज फ्लिकरी नेचर, इज ही हैज नो करेज, इज अ मैन ऑफ इनडिसीजन, ही गोज ऑन पोस्टपोनिंग दिस आइडिया. देन ही सेज के नो नो आई एम नो प्रॉफिट. कहता है लेकिन मैं तो प्रॉफिट नहीं हूँ. तो प्रॉफिट था जॉन द बैप्टिस्ट. यहाँ पर क्या है, ये तो कोई बहुत बड़ा इशू भी नहीं है. उसको भी पता है कि वो वाला इशू तो बहुत बड़ा था. यहाँ पर तो ये छोटी सी बात है. क्या छोटी सी बात है, ही इज टू प्रपोज. आई हैव सीन द मोमेंट ऑफ माई ग्रेटनेस फ्लिकर. फ्लिकर का मतलब क्या होता है, हेजिटेट करना. कहते मैंने देखा है कि बहुत बार जब एक वो मोमेंट आता है कि जब मैं कुछ करूं तो उसी टाइम मैं हेजिटेट करने लगता हूँ. फ्लिकर मतलब मैं हिचके जाने लगता हूँ. एंड आई हैव सीन द एटर्नल फुटमैन होल्ड माई कोट एंड स्निकर एंड इन शॉर्ट आई वाज. प्रूफोक हैज नोन सम ओकेजंस व्हेन ही इमेजिन्ड दैट ही वाज इन फेवर ऑफ. एटर्नल फुटमैन कौन होता है, एटर्नल फुटमैन वही यमराज को बोलते हो, है ना. अब यहाँ पर क्या मतलब हुआ एटर्नल फुटमैन कौन, देखो क्या कह रहा है. आई हैव सीन द एटर्नल फुटमैन, आई हैव सीन द एटर्नल फुटमैन होल्ड माई कोट, है ना. इसका मतलब क्या हुआ कि यमराज ने मेरा कोट पकड़ा है ना, उसने मेरा कोट पकड़ा. लेकिन यानी कि कहने का मतलब क्या है कि बहुत बार उसको लगा है कि भी ही वाज इन द फियर ऑफ डेथ, लेकिन डेथ भी स्निकर कर जाती है. स्निकर मतलब डेथ भी उसका मजाक उड़ा देती है. तो भी छोड़ो इस आदमी को, क्या लेके जाना है, लेटिंग गो फिर. तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है इन दोनों लाइंस में, कि प्रूफ्रॉक सिर्फ अपनी जो कॉवर्डिस की बात करी जा रहा है ना. ही इज जस्ट टॉकिंग अबाउट हिज कॉवर्डिस. I have seen the moment of my greatness flicker. कि बहुत बार मैंने देखा है कि जब कोई डिसीजन लेना होता है, जब कुछ काम करना होता है, तो मैं फ्लिकर कर जाता हूँ, मैं हेजिटेट कर जाता हूँ.
आई हैव सीन द मोमेंट ऑफ माई ग्रेटनेस फ्लिकर, है ना, हो गया। एंड आई हैव सीन द एटर्नल फुटमैन होल्ड माई कोट, कि बहुत बार मैं आई हैड बीन इन फियर ऑफ डेथ, है ना, लेकिन डेथ को परसोनिफाई कर रहा है ना, तो कि एटर्नल फुटमैन कह दिया इसने। तो भाई फिर वो क्या होता है कि यमराज उसका बहुत बार गला कॉलर पकड़ते हैं और फिर छोड़ देते हैं, ऐसे कावड जने को क्या लेके जाना, छोड़ो। इन शॉर्ट आई वाज अफ्रेड, तो बात क्या हुई कि कुल मिला के बात क्या है, ही इज टॉकिंग अबाउट हिज कावर्डस, ठीक है, एंड लैक ऑफ एंड वुड इट हैव बीन वर्थ इट आफ्टर ऑल, आफ्टर द कप्स एंड मरमेड द टी एंड द पोर्सिलेन अमंग सम टॉक ऑफ यू एंड मी। फिर वही वाली बात आ गई, उसको लगता है शायद ऐसा हो जाए कि भी शायद ऐसा हो जाए कि उसमें थोड़ी हिम्मत आ जाए। मरमेल क्या होता है बेटा, जैम, है ना, कि अच्छे से चाय पिए, जैम वैम ले, अमंग द पोर्सिलेन, अच्छे से बढ़िया पोर्सिलेन क्या होता है, चाइना क्रॉकरी, बढ़िया क्वालिटी के कप में चाय पिए, जैम वैम खाए, है ना, तो उसके बाद शायद उसमें एक हिम्मत आ जाए और वो प्रपोज कर पाए। वुड इट हैव बीन वर्थ वाइल टू हैव बिटन ऑफ द मैटर विद हिज स्माइल, ऐसा भी हो सकता है कि भी वो उसको प्रपोज करे और वो सिर्फ स्माइल से बात को अवॉइड कर, बात सिर्फ उसकी स्माइल से ही खत्म हो जाए, है ना, ऐसा भी हो सकता है कि सिर्फ स्माइल से बात जो है वो खत्म हो जाए। टू हैव स्क्वीज द यूनिवर्स इनटू अ बॉल, ही फ्रॉम थिंक्स दैट द डिक्लेरेशन ऑफ हिज लव विल रिक्वायर वेरी ग्रेट एफर्ट, लाइक द एफर्ट नीडेड टू स्क्वीज द यूनिवर्स इनटू अ बॉल, ए टास्क विच इज इम्पॉसिबल। उसको लगता है कि भी अपने लव को डिक्लेयर करने के लिए उसको इतनी एफर्ट चाहिए जैसे कि पूरी दुनिया को एक बॉल में रिड्यूस करना, जैसे पूरी दुनिया को निचोड़ के एक बॉल में रिड्यूस कर देना हो, तो उसको लगता है कि भी उसको उतना ही एफर्ट करना पड़ेगा सिर्फ इतनी सी बात के लिए कि उसने उसको प्रपोज करना है, है ना। So this is something impossible for him to roll it towards some overwhelming question. इतना effort करना पड़ेगा तब वो उस important question पे आ सकता है। कौन सा important question? About marriage. To say I am Lazarus, come from the dead, come back to tell you all, I shall tell you. फिर यहाँ पर प्लूफॉक, इसको एल्यूजन कहते हैं, AELUSION, जब पोएट अपनी बात को कहने के लिए बीच बीच में दूसरी बुक्स के रेफरेंस देता है, दूसरे राइटर्स के, कोई माइथोलॉजी से कोई रेफरेंस उठाया, कोई साइंस से उठाया, कोई हिस्ट्री से उठाया, कोई ज्योग्राफी से उठाया, और यहाँ पर फिर वो एक रेफरेंस दे रहा है लजारस की स्टोरी का। लजारस बाइबल में है, लजारस वाज सेंट टू हेल, है ना, उसको हेल में भेजा गया, एंड ही वॉन्टेड टू कम बैक टू द अर्थ फॉर ए शॉर्ट वाइल इन ऑर्डर टू टेल हिज फ्रेंड्स अबाउट हिज एक्सपीरियंसेस इन हेल, है ना। टू से आई एम लजारस कम फ्रॉम द डेड, टू से आई एम लजारस कम फ्रॉम द डेड, कम बैक टू टेल यू ऑल, आई शैल टेल यू ऑल। उसको लगता है कि वो ये ऐसा कहना चाह रहा है ना, तो ही इज मेकिंग रेफरेंस टू दैट, ही इज ए लजारस, ही गिव्स रेफरेंस टू दैट कि ही इज ए लजारस, ही हैज कम फ्रॉम हेल, है ना, एंड ही वांटेड टू कम टू द अर्थ टू टेल द पीपल अबाउट हिज एक्सपीरियंसेस ऑफ दैट वर्ल्ड, है ना। सो परहैप्स द लेडी पुटिंग ए So, perhaps the lady put
putting a pillow under her head and quite informally would tell me that she did not mean anything. उसको लगता है मतलब वो ऐसे ही बात कर रहा है और क्या बहाने लगा रहा है अपनी बात को पोस्टपोन करने के. क्या क्वेश्चन है देखो, स्टूपिड सी बात है यहाँ पे. टू रोल इट टुवर्ड सम ओवरवेलमिंग क्वेश्चन, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो वही वाला है कि उसको प्रपोज करना है उस लेडी को, है ना. अब यहाँ पर नॉनसेंस कोई और बात हो रही है कि भाई आई एम लजारस कम फ्रॉम द डेड. भाई ऐसे ही बात शुरू कर रहा है कि भाई मैं अपने कि मैं लजारस हूँ और मैं कोई कहानी का रेफरेंस दे रहा देना चाह रहा है ना, कि मैं वहाँ से आया हूँ और मैं तुमको बताना चाह रहा हूँ कि उस वर्ल्ड में क्या है और मैं सब कुछ बताऊंगा, है ना. If one settling a pillow by her head should say that's not what I meant at all, that's not it at all. होगा क्या? कहता है कि शायद वो लेडी ऐसे कह दे कि भाई अपने पिलो को अपने सिर के नीचे करते हुए वो यूं कहेगी कि भाई उसकी तो उसके लिए कोई ऐसी इंटेंशन नहीं थी, है ना, कि भाई उसकी उसने उसके बारे में कभी इस तरह से सोचा ही नहीं. Perhaps the lady putting a pillow under her head and quite informally would tell me that she did not mean anything. Because she had no love for him. Tree frog has simply misunderstood her curtsy. If one setting a pillow by her head should say, that's not what I meant at all. That's not it at all. The lady apne pillow को अपने तकिए को अपने सिर के नीचे करते हुए यूं बोलेगी कि भी नहीं नहीं मेरा तो कोई ऐसा इंटेंशन नहीं था, मेरे मन में कोई तुम्हारे लिए ऐसे लव फीलिंग्स नहीं है, उसी ने ही गलत अंडरस्टैंड किया, है ना, उसने उसकी कर्टसी को लव समझ लिया. किसने? प्यू फ्रॉक. अपने आप ही सवाल कर रहा है, अपने आप ही जवाब दे रहा है, अपने आप ही सोच रहा है कि वो लेडी कैसे रिएक्ट करेगी और उसका क्या होगा, है ना. Just we are going through all the indecisions that Pew Frog is making. Hai na? We see simply that Pew Frog is not a courageous man and he is not able to take decisions. Hai na? So the last part of the poem is left. We are near 1798 lines and the last part of it we will do in the next session. I hope you understand the text. Thank you.